वाह कितने ब्यूटीफुल खिलौने हैं, कितने सुंदर खिलौने, एकदम बेस्ट हैं। वाह पावरफुल गाड़ियाँ हैं, कितने कितने अच्छे खिलौने हैं एकदम। वाह वेरी नाइस, एकदम सुपर पावरफुल, कितनी अच्छी गाड़ियाँ, एकदम कितना अच्छा लुक है। ये बस गाड़ी है, कितनी प्यारी से प्यारी बस है, एकदम गुड है, बहुत सुंदर है, एकदम बेस्ट। वाह ये है हॉर्स मीन्स घोड़ा, कितना अच्छा घोड़ा है एकदम। वाह एकदम गुड है, बहुत अच्छा घोड़ा है। वाह ये है बोलेरो गाड़ी, कितनी प्यारी से प्यारी है एकदम। वाह कितनी लग्जरी बोलेरो है, एकदम बेस्ट है। वाह ये है बस गाड़ी, कितनी प्यारी बस है एकदम। वाह कितनी ब्यूटीफुल, बहुत सुंदर है एकदम। वाह ये है ट्रेन गाड़ी, वाह कितनी अच्छी ट्रेन गाड़ी है एकदम, कितनी अच्छी। आगे वो इंजन है, पीछे ट्रेन। वाह ये है स्कूल वाली गाड़ी, कितनी प्यारी से प्यारी स्कूल वाली गाड़ी है एकदम। वाह सुपर पावरफुल। वाह ये है ट्रक गाड़ी है, एकदम बेस्ट है ट्रक गाड़ी, कितनी प्यारी से प्यारी गाड़ी है। ओहो हो ये है रेड कलर की बस, कितनी सुंदर बस है एकदम। वाह IPL स्पीड की बस है। वाह ये है कंटेनर, कितना प्यारा सा प्यारा कंटेनर है एकदम, गुड है, बहुत अच्छा कंटेनर है। वाह ये है बस, पिकनिक बस गाड़ी है, कितनी अच्छी है, सो मच है, ब्यूटीफुल है, बहुत सुंदर है एकदम, कितना अच्छा रंग है इसका। वाह ये है लग्जरी कार, कितनी प्यारी से प्यारी लग्जरी कार है, स्विफ्ट डिजायर गाड़ी है, बहुत सुंदर है। वाह ये है बस गाड़ी, कितनी अच्छी लग्जरी बस है एकदम, ऊपर स्टार लगा हुआ है, कितनी अच्छी गाड़ी है एकदम, ब्लैक कलर की शीशा है इसमें। वाह ये है बोलेरो गाड़ी, कितनी प्यारी से प्यारी बोलेरो गाड़ी है एकदम, सो मच। वाह ये है एक और बस गाड़ी, पिकनिक बस गाड़ी, कितनी सुंदर है। अगर हमारा वीडियो पसंद आए चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, गुड बाय, थैंक यू, धन्यवाद।